पूछो कभी तो कैफियत पूछो तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है। आंटी ने बोला कि बेटा तू लेजी है, पता नहीं क्या होगा करियर, और किसी भी चीजों में जोश नहीं, बस पड़ा रहता है ये मरियल। फिर डॉक्टर के पास वो लेके गई और बोला सर कुछ तो करिए। डॉक्टर ने बोला तुम तीनों को सुन लो, बॉडी में कीड़ों की कमी है। देसी तुम देसी पिलाओ, दुनिया को खोदेंगे जेसी पिलाओ।